एक घने जंगल में चिड़िया और खरगोश अच्छे दोस्त थे। चिड़िया आसमान में उड़ती और खरगोश जमीन पर दौड़ता। एक दिन खरगोश ने चिड़िया से कहा, काश मैं भी उड़ सकता। चिड़िया ने मुस्कुराकर जवाब दिया, तुम तेज दौड़ सकते हो जो मैं नहीं कर सकती। एक बार जंगल में आग लग गई। चिड़िया ने तुरंत मदद के लिए उड़ान भरी और पास के तालाब से पानी लाकर आग बुझाने लगी। खरगोश ने अपने तेज पैरों से अन्य जानवरों को चेतावनी दी। उनकी मेहनत से जंगल बच गया। दोनों ने समझा कि हर किसी की अपनी खासियत होती है। दोस्ती और समझदारी से मुश्किलें हल हो सकती हैं। तो दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। हमें आपके सपोर्ट की बहुत आवश्यकता है। धन्यवाद।